मारे हो? मारना है तो सामने से मार के बताओ हमको कि हाँ मैं मारा हूँ। आपको कोई किसी अब तो ये बहुत बड़ी ये जिला नहीं लूट लिए हो यार, ये कोई मतलब होता है क्या? अच्छा बोलो तो, एक गिलास पियो कि नहीं पियो? क्या एक गिलास पियो कि नहीं? बोतल दारू पियो कि नहीं? नहीं, दारू नहीं पियो, खाना खाया हूँ और पिया हूँ। जिसको बोल हाँ, खाना खाया हूँ, पिया हूँ। जिसको बोलना है आप बोल दो, जिसको बोलना है पूरे हिंदुस्तान में आप बोल दो, मैं बता रहा हूँ गारंटी के साथ। ठीक है, आप उसके आगे आपको क्या करना है तो आप करो। कुछ नहीं करना, कंपनी करना है, क्या करना है वो कंपनी को बोल दो। 10 महीना 11 महीना हो गया, उसको बोल दो क्या करना है। अब तुम वीडियो बनाओ, वो छोकरी नाच रही है और गा रही है, वो सब बना के जो भेजना भेज दो। सुन रहे तो सर क्या बोल रहे हैं रिकॉर्डिंग में? पानी नहीं पीऊं? नहीं पियो, नशा तो रहा नहीं अभी तक। ये नहीं पीऊं, उनको भी बता दो क्या कर रहे हैं। ये भी बता दो ना सर, पानी पी रहा हो।